इस पौधे को पिंक सॉरेल नाम से जानते हैं। इसे ऑक्सालिस भी कहते हैं। ये धीमी गति से बढ़ते हुए 12मासी फूल हैं। इनमें तिपतिया के आकार के पत्ते और पंचपंखुड़ी वाले फूल होते हैं जो कप या कटोरे के आकार के होते हैं, जो खुली धूप में ज़्यादा खिलते हैं। इसे सिल्वर शमरॉक भी कहते हैं। इसकी पत्तियां खट्टी होती हैं। इसकी पत्तियां पौष्टिक भी होती हैं। चटनी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। कैल्शियम की मात्रा इनकी पत्तियों में बहुत ज़्यादा होती है और डायबिटीज़ की समस्या में भी आराम